YouTube साउंड नोट वर्किंग इन ओप्पो फोन। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। और दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी यहाँ पे ओप्पो कंपनी का फोन और आपके फोन में यहाँ प्रॉब्लम आ रही है कि आप जब भी अपने फोन में यहाँ पर YouTube को चालू करते हैं तो यहाँ पे आप इसको प्ले करें तो इसकी साउंड नहीं आ रही है, तो कैसे आप इसकी साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं आइए जानते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपल से 2 से 3 ट्रिक फॉलो करने और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। पहला तरीका दोस्तों आपका यह रहेगा कि आपको यहाँ पर आना है और चेक कर लेना अपने फोन की सेटिंग में। तो अपने फोन की सेटिंग को आपको ओपन कर लेना है। अपने फोन की सेटिंग में आने का दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन, तो आपको इस पे करना है टच। फिर आपके सामने यहाँ पे मिल जाएगा देखिए मीडिया साउंड वाला ऑप्शन, तो आपको ये ऑप्शन देख लेना है। अगर ये ऑप्शन बंद होगा तो आपके फोन में मीडिया में साउंड नहीं आएगा। कोई भी वीडियो कोई भी आप ऑडियो चालू करेंगे तो आपके मीडिया पे साउंड नहीं आएगा, तो आपको इसको फुल कर लेना है। फिर आपको दोस्तों यहाँ पे सारे साउंड्स की सेटिंग्स को फुल करके रख लेना है और फुल करने का आपको आ जाना है बैक आने का दोस्तों आपको एक सेटिंग और कर लेनी है। यहाँ पे दोस्तों आपको अपने YouTube वाले ऐप को ओपन कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि हम यहाँ पे आते हैं अपने YouTube वाले ऐप पे, तो आपको इस पे लॉन्ग प्रेस करके रखना है। लॉन्ग प्रेस करके रखने का दोस्तों यहाँ पे आपके सामने मिलेगा आई बटन, तो आपको इस पे करना है टच। इस पे टच करने का दोस्तों कुछ तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको ढूंढ लेना है, देखिए फ्रेंड्स जैसे कि यहाँ पे मिलेगा स्टोरेज यूजेस, तो आपको इस पे करना है टच। इस पे टच करने का दोस्तों यहाँ पे मिलेगा क्लियर कैश एंड क्लियर डाटा, तो आपको इस पे पहले क्लियर कैश करना है, फिर आपको इसको क्लियर डाटा करना है, फिर आपको इसको कर देना डिलीट करने का दोस्तों आपको इसको करना है बैक करने का दोस्तों यहाँ पे अपने पेज को स्लाइड करना है ऊपर की तरफ। यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन और देख लेना फोर स्टॉप का, देखिए फ्रेंड्स जो कि यहाँ पे सामने है। किसी फोन में यहाँ पे दोस्तों नीचे की तरफ होता है, तो आपको ये चेक कर लेना है। तो यहाँ पे फोर स्टॉप पे आना है और आपको अपने फोन में इसको एक बार कर देना फोर स्टॉप करने का दोस्तों आपका यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। फिर आपको इसको अपने फोन को एक बार कर लेना है रीस्टार्ट, यानी कि बंद करके चालू। इस तरीके से आप अपने फोन को एक बार पावर ऑफ कर सकते हैं या फिर दोस्तों इस तरह रीस्टार्ट कर सकते हैं। तो यानी किसी भी तरीके से अपने फोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना, बंद करके चालू कर लेना है। इसके बाद आपको अपने फोन को यूज करके देखना है। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी, तो आपको इसको अलाउ कर लेना है। अलाउ करने के बाद यहाँ पर आपके फोन में वॉइस वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पे आपके फोन में वॉइस आनी शुरू हो जाएगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसको लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।